Prefab house construction, bamboo houses, for resorts, wooden cottages, interior window blinds, interior, planner, designer, contractor. हेलो फ्रेंड्स, ये मेरी पहली वीडियो है आप सबके लिए। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये एक साइट है जहाँ पर एक प्रीफैब टाइनी हाउस बनना है और अभी हम साइट विज़िट के लिए आए हैं। पूरा इंस्पेक्शन करने के बाद, कंप्लीट रिक्वायरमेंट क्लाइंट की जानने के बाद हम एक 3D प्लान करेंगे इस तरह से, और वो अप्रूव होने के बाद जो भी चेंजेस होते हैं उसके बाद एक फाइनल आउटपुट आपके सामने आएगा। ये बाहर एक हमने परगोला दिया है वरांडे के ऊपर, और ये बाहर साइडिंग यूज़ की है एवरेस्ट कंपनी की। इंटीरियर में हमने पाइन वुड यूज़ किया है। वुडन फील इसमें लाने के लिए एक्चुअल वुड यूज़ किया है। फ्लोर में हमने प्लैंक टाइल यूज़ की है। वुड के ही विंडोज़ एंड डोर यूज़ किए हैं हमने। इवन बाथरूम को भी हमने इसमें एक वुडन टच, वुडन फील दिया है। ये अभी अंडर फिनिशिंग साइट है। जिस शेप में हमने परगोला रखा है उसी शेप में हमने वरांडे का भी ध्यान रखा है। नीचे ही हाफ राउंड वरांडा आ गया। एक्सटीरियर में हमने फाइबर सीमेंट बोर्ड यूज़ किया है साइडिंग। टॉप में हमने शिंगल्स रूफ यूज़ किए जैसे कि आप देख पा रहे हैं, और ये ऑलमोस्ट सेकंड फ्लोर की रूफ है। और आप भी इसी तरह से अगर बनाना चाहते हैं तो डेफिनेटली हमें कॉल करें, हम आपको गाइड करेंगे। थैंक यू।